नमस्कार दोस्तों, चलिए आज सीखते हैं कि सीएनसी मशीन में चक का प्रेशर कैसे एडजस्ट करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है चक प्रेशर एडजस्टिंग वाल्व। ये है दोस्तों चक के लिए, और यहाँ पे लिखा है टाइल स्टॉक प्रेशर एडजस्टिंग वाल्व। ये टाइल स्टॉक के लिए होता है। इसमें हमारा है ये चक का प्रेशर। अभी आप लोग देख सकते हैं चक का प्रेशर है, और इधर है टाइल स्टॉक का प्रेशर। तो यहाँ से हम जो है प्रेशर वाल्व से एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं दोस्तों। ऐसे होता है प्रेशर एडजस्ट, चक का प्रेशर।